रोहित रोज लेट उठता था। एक दिन उसका अलार्म जोर जोर से बजा। रोहित ने 10वीं अलार्म को टाके के नीचे दबा दिया। थोड़ी देर बाद उसकी मम्मी पानी लेकर आए और बोली, उठो बेटा, स्कूल के लिए लेट हो रहे हो। रोहित बोला, मम्मी, अलार्म ने छुट्टी ली है। तब मम्मी ने कर्टन खोल दी। सूरज की रोशनी सीधी रोहित के चेहरे पर पड़ी। रोहित चीख पड़ा, ये अलार्म इतना ब्राइट कब से हो गया? फनी सिक, अलार्म से नहीं, सूरज से कोई नहीं बच सकता।